दोस्तों आपको कभी कोल्ड या कफ हो जाए तो ये आयुर्वेदिक काढ़ा बना के पीना है, बिल्कुल 100% ठीक हो जाओगे। मैंने खुद किया है। बॉल में 1 गिलास पानी डालना है, थोड़ा सा अदरक डालना है और थोड़ी सी हल्दी डालनी है, फिर 4-5 पिसी हुई काली मिर्च डालनी है और 4-5 तुलसी के पत्ते डालने हैं और इसे तब तक चढ़ाना है जब तक 1/4 पानी ना बचे। इसे छना के इसमें 1 चम्मच शहद और थोड़ा सा नींबू का रस डालना है और दोस्तों पी जाना। 100% आपका कोल्ड और कफ दूर हो जाएगा। और ऐसे ही हेल्थी कंटेंट के लिए अभी पेज को फॉलो करो।